करें। है ना, ट्रेन चला तो हो जाएगा ना 100-200 फुट। क्योंकि 100 लेके जा रहा है, 100 कर लेके जाएगा। नहीं 200 फुट, 100 फुट आ जाता है ना गाड़ी में। करवा देना, गाड़ी लगती है जाओ जाओ। आजकल के भी लगे हुए इनमें चाहिए है ना, इसलिए बोलते किचन के आज बनने ना कल को पूरी रात कलर की बना लगाएं आप, करें।
यार तुम्हारा कूलर कहाँ है?